आंसू की बूंदों को नूर कर दिया, तन्हा जीने के लिए मजबूर कर दिया। एक ऐसा खेल खेला तकदीर ने मेरे साथ, जो मेरे दिल के करीब था उसको ही मुझसे दूर कर दिया। नफ़रत मत करना हमसे, हमें बुरा लगेगा, बस प्यार से कह देना अब तेरी ज़रूरत नहीं है। ना करूं तुझको याद तो खुद की सांसों में उलझ जाता हूँ, ना करूं तुझको याद तो खुद की सांसों में उलझ जाता हूँ। समझ नहीं आता कि ज़िंदगी सांसों से है या तेरी यादों से।